क्या तुमने सोचा कभी कभी हमारी हड्डियों में से चटकने की आवाज क्यों आती है? तो देखो, हमारे हड्डियों के बीच ज्वाइंट होता है और इन ज्वाइंट के बीच चिपचिपा गाढ़ा सा लिक्विड भरा होता है। इन लिक्विड का काम होता है हमारे हड्डियों के मूवमेंट को स्मूथ बनाए और हड्डियों को आपस में टकराने से रोके। पर होता क्या है, जब हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं या हमारी हड्डियों को खींचते हैं तो इन ज्वाइंट के बीच जो लिक्विड है वो भी खींचेगा और इसी वजह से उन लिक्विड के बीच में एयर बबल्स बन जाते हैं। जब ये बबल बनते हैं और फूटते हैं तब पट पर चटकने की आवाज आती है।